काम करने के लिए जुनूनी हो जाए, दीवानों की तरह काम करो, इतनी मेहनत करो यार, इतनी मेहनत करो। कुछ लोग ना जीरो से लाइफ शुरू कर लें, जीरो से एक से दो से तीन, फिर कभी जाके 100 हीरो बनते हैं। आप मैं तो हम तो माइनस से शुरू कर रहे हैं। और ये याद रखें, जो भी माइनस से शुरू करता है ना, सामने खाई होती है ना, उससे किनारे पे जंप नहीं की जा सकती, पीछे से भागना पड़े, पीछे से आप आते भागते हो गए पार। माइनस से आने वाला बड़ा आगे जाता है, उसके पास एनर्जी इतनी होती है, भूख इतनी होती है, प्यास इतनी होती है,